एक जंगल में नदी के किनारे एक चालाक बंदर रहता था और नदी में एक मगरमच्छ रहता था। दोनों की दोस्ती हो गई और बंदर रोज उसे फल खिलाता था। एक दिन मगरमच्छ ने कहा कि मेरी पत्नी तुमसे मिलना चाहती है, मेरे घर चलो। बंदर उसकी पीठ पर बैठ गया। बीच नदी में मगरमच्छ ने सच्चाई बताई कि उसकी पत्नी बंदर का दिल खाना चाहती है। बंदर ने डरने के बजाय मुस्कुराकर कहा कि मेरा दिल तो पैर पर रखा है, पहले वापस चलो। मगरमच्छ उसे वापस ले गया और बंदर तुरंत पैर पर चढ़ गया और बोला कि धोखा देने वालों पर भरोसा नहीं करना चाहिए। सीख: समझदारी से हर मुश्किल आसान हो जाती है।